اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور محسن بھائی کے چینل سے کافی کچھ سیکھ بھی رہے ہوں گے دوستو جن لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی الرٹ بھی آپ کو ریسیو ہو سکے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ STA630 ریسرچ میتھڈ کی اسائنمنٹ نمبر 1 کے اوپر ہے دوستو اس اسائنمنٹ کے اندر ہمیں ایک کیس دیا گیا کیس کچھ ایسے ہے اسی آف رینوویڈ ہاسپٹل اکوپمنٹ ڈسٹریبیوٹر آرگنائزیشن سارٹ آؤٹ ریسرچ بیکاز ہی بلیو دیٹ دیئر واز این اپرچونیٹی ٹو انکریز ریونیو بائی ریزنگ پرائسز آف اٹس ویریس پروڈکٹ لائک ایم آر آئی سٹی اسکین اینڈ ڈیجیٹل ایکس رے مشینز ہی ہائرڈ اے ریسرچ کنسلٹنٹ ٹو اسسٹ ہم فار میکنگ دس ڈیسیژن ود ساؤنڈ ریشنل دا کنسلٹنٹ آفٹر سیورل ویکس آف ڈسکشن پرائز انالیسز ریویوز اینڈ آفٹر اسٹڈنگ دا ویریس سملر ریسرچ آرٹیکل ہی فگرڈ اٹ آؤٹ دیٹ کسٹمر آر لیس کنسرنڈ ود پرائز ان دا مارکیٹ that are more turbulent meaning there are every changing environmental competitive and political pressure for business segment where delivery time is of critical importance higher prices can be charged without the fear of losing business similar in turbulent international market customer have other important concern that make them less sensitive to equipment price and more sensitive to reliability and services he have proposed that following theoretical framework work as supported by the relevant literature equipment reliability and durability leads to increase in the price where there is a less delivery time as compared to competitor in the market He has planned to collect the data on structured questionnaire from existing customer of the company in order to explore their sensitivity regarding various product price. ये था दोस्तों हमारा एक केस और इसमें रिक्वायरमेंट क्या है जी फर्स्ट रिक्वायरमेंट है डेवलप अ सिस्टमेटिक सिग्मेटिक डायग्राम आफ्टर रीडिंग द अबव मेंशन थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क After clearing, delineating, dependent, independent, moderating, and intervening variables, which is applicable in this scenario or in this case, हमने जी ये सारा एक मॉडल बनाना है, in which we have to show the dependent variable as well as independent variable. Along with that, we have to show the moderate and mediate variable for this case. And the second requirement for this case is develop at least two hypotheses from the above case. हमने इसकी दो hypotheses भी बतानी है और last requirement of this case is to describe what type of research in is followed in this above stated case. Either it will be a basic and either it will be an applied. तो हमने ये भी बताना है कि कौन सी research type जो है इस case के लिए suitable है. दोस्तों ये था हमारा case. और इस केस की आगे तीन रिक्वायरमेंट हैं हमने एक मॉडल बनाना है विच शोज द डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट मॉडरेट एंड मीडिएट वेरिएबल एंड द सेकंड रिक्वायरमेंट ऑफ दिस केस इज टू डेवलप द टू हाइपोथेसिस हमने दो हाइपोथेसिस बतानी है एंड द लास्ट रिक्वायरमेंट ऑफ दिस असाइनमेंट इज टू डिस्क्राइब द रिसर्च टाइप के वो हमारी बेसिक है या अप्लाइड है अब इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे जी फर्स्ट मैंने यहाँ पे ये सोल्यूशन बता दिया है रिसर्च मॉडल बना के इसमें हमारे पास दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं फर्स्ट वन इज रिलायबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी और हमारे पास एक डिपेंडेंट वेरिएबल है दैट इज प्राइस अब जो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है वो किसी और पे मतलब डिपेंड कर रहा होता है मीन्स टू से कि जो डिपेंडेंट वेरिएबल है इट्स इफेक्ट फ्रॉम द इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो हमारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं वो उनसे इफेक्ट हो रहा होता है तो यहाँ पे जो हमारे जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं दैट इज रिलायबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी तो ड्यूरेबिलिटी एंड रिलायबिलिटी कैन इफेक्ट द डिपेंडेंट वेरिएबल डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली डायरेक्टली यहाँ पे ये जो मैंने एरो दिखाया है
ये डायरेक्टली हो जाएगा और इनडायरेक्टली थ्रू द अदर वेरिएबल दैट इज नोन एज मीडिएटर वेरिएबल। ठीक है जी, अब यहाँ पे इंडिपेंडेंट वेरिएबल हमारे पास दो हैं जी, रिलायबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी, और डिपेंडेंट वेरिएबल हमारा प्राइस है। अब जो प्राइस है वो इफेक्ट हो रही है, कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है, इट्स डिपेंड ऑन टू थिंग्स, वन इज रिलायबिलिटी एंड अदर इज ड्यूरेबिलिटी, और ड्यूरेबिलिटी एंड रिलायबिलिटी इज आर इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इट मीन्स कि दे आर नॉट इफेक्टेड विद एन अदर वेरिएबल, ये किसी और वेरिएबल की वजह से इफेक्ट नहीं हो रहे। अब हमारे पास एक मीडिएटर वेरिएबल है, मीडिएट क्या करता है जी, ये हमारा जो रिलेशनशिप होता है बिटवीन टू वेरिएबल, डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल, उसको जो है एक्सप्लेन करता है। ठीक है जी, या स्ट्रेंथन करता है, वो पॉजिटिव सेंस में भी कर सकता है, नेगेटिव सेंस में भी कर सकता है। और यहाँ पे जो मीडिएट वेरिएबल है दैट इज सर्विसेज, इफ द रिलायबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी ऑफ एनी प्रोडक्ट सर्विस, तो फिर हमारी जो प्राइस है वो इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। अगर प्राइस जो रिलायबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा है और हमारी सर्विसेज अच्छी हैं, तो उससे जो प्राइस है वो हाई चार्ज की जा सकती है विदाउट एनी फियर ऑफ एनीथिंग। अगर हमारी रिलायबिलिटी एंड ड्यूरेबिलिटी ऑफ सर्विसेज वो अच्छी नहीं है, तो फिर हम ज़्यादा प्राइस चार्ज नहीं कर सकते हैं। तो ये हमारा जो मीडिएट वेरिएबल है, ये दैट स्ट्रेंथन द रिलेशनशिप बिटवीन इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल। इसके बाद है जी मॉडरेट वेरिएबल। मॉडरेट वेरिएबल इट एक्सप्लेन द बेसिकली रिलेशनशिप बिटवीन इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट वेरिएबल। ये एक्सप्लेन करता है रिलेशनशिप को कि वो पॉजिटिव है, वो आइदर इट विल बी अ नेगेटिव, वो नेगेटिव है, या वो उसको होल्ड भी कर सकता है। तो मॉडरेट वेरिएबल हमारा जो है वो डिलीवरी टाइम है, कि अगर हमारा रिलायबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी अच्छी है इन सर्विसेज और हमारा डिलीवरी टाइम ठीक नहीं है, तो प्राइस और इनमें आपस में नेगेटिव रिलेशनशिप हो सकता है, और इसी तरह इसका जो वर्स जो है इनवर्स वो पॉजिटिव भी हो सकता है या वो होल्ड भी कर सकता है। तो ये जी हमारा एक मॉडल है जिसमें मैंने इंडिपेंडेंट वेरिएबल रिलायबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी को शो किया है, और डिपेंडेंट वेरिएबल उसको मैं प्राइस को शो किया है, और मीडिएट वेरिएबल वो हमारी सर्विसेज को शो किया, और मॉडरेट वेरिएबल डिलीवरी टाइम को मैंने शो किया है। हो सकता है कि मेरा कोई वेरिएबल गलत हो, तो आप अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो वेरिएबल्स लिए हैं आई थिंक ये ठीक हैं। नेक्स्ट जो इसकी रिक्वायरमेंट थी हमारी सेकंड वाली, उसमें ये था कि डिवेलप एटलीस्ट टू हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस क्या होते हैं? हाइपोथेसिस दैट कैन बी टेस्टेड, कि इस रिसर्च के थ्रू हम क्या टेस्ट करने जा रहे हैं। इस रिसर्च में हम लोग टेस्ट कर रिलायबिलिटी हैव नो इम्पैक्ट ऑन प्राइस, कि रिलायबिलिटी का प्राइस के ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं होता, इसको भी हम टेस्ट करेंगे, और रिलायबिलिटी हैव नो पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑन प्राइस, और ड्यूरेबिलिटी का इसी तरह ड्यूरेबिलिटी हैव नो इम्पैक्ट ऑन प्राइस, या ड्यूरेबिलिटी हैव पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑन प्राइस, या ड्यूरेबिलिटी हैव नो पॉजिटिव इम्पैक्ट ऑन प्राइस, या हम ड्यूरेबिलिटी हैव नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन प्राइस, या हम रिलायबिलिटी हैव नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन प्राइस। तो इस तरह से मैंने 5-6 बता दिए हैं, हमने सिर्फ दो मतलब हाइपोथेसिस लेनी है। ये थी हमारी इस जो असाइनमेंट है उसकी सेकंड रिक्वायरमेंट। अब लास्ट वाली क्या थी दी, हमने उसके अंदर रिसर्च टाइप बतानी है कि ये हमारी बेसिक है या अप्लाइड है। तो यहाँ पे मैंने उसका लिखा है जी रिसर्च टाइप, आफ्टर रीडिंग दिस केस वी हैव डिसाइडेड दैट दिस रिसर्च इज अप्लाइड रिसर्च, बिकॉज इन अप्लाइड रिसर्च वी हैव टू सॉल्व अ स्पेसिफिक पर्टिकुलर प्रॉब्लम ऑफ एन इंडिविजुअल और ग्रुप, के हम उसके अंदर जो है स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, सो दैट्स दिस रिसर्च इज अप्लाइड रिसर्च। दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट एफटीए 630 रिसर्च मेथड की। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा, आप आइडिया को देखकर अपनी असाइनमेंट खुद बना सकते हैं। दोस्तों हमारा चैनल देखते रहिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया वो जल्दी से कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली जो वीडियो है वो आप लोगों तक पहुँच सके। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मोफिन भाई को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।